أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون مجلس میں موجود تمام ہی معزز علماء محترم ذمہ داران جماعت اور جمعیت ذمہ داران مسجد خلیل اللہ معزز شرکاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام الحمدللہ ثم الحمدللہ ہم سب بہت جلد اپنی زندگیوں میں ایک اور مرتبہ ماہ رمضان کی سعادت کو پانے جا رہے ہیں دیکھنے جا رہے ہیں اور حاصل کرنے جا رہے ہیں تو اس موقع سے اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہیں ہم سب رمضان کو پانا بہت بڑی سعادت ہے بہت بڑی خوشبختی ہے بہت بڑی خوش نصیبی ہے اور اسی مناسبت سے منتظمین اجلاس نے مجھے آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے جو موضوع تجویز کیا ہے وہ موضوع ہے کہ روزے کی عبادت ہمیں کیا سکھاتی ہے روزہ ہمیں کیا سبق دیتا ہے میں انشاءاللہ تعالی اپنا جو وقت ہے 25 منٹ سے 30 منٹ انشاءاللہ تعالی اپنے اس محدود وقت میں اس موضوع پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا دیکھیے ماہ رمضان میں بہت ساری عبادتیں ہیں لیکن سب سے عظیم عبادت جو اس مہینے کا تعارف ہے اور جس عبادت کے حوالے سے یہ مہینہ جانا پہچانا جاتا ہے وہ روزے کی عبادت ہے روزہ یہ صرف بھوکے پیاسے رہنے کا نام نہیں ہے جیسے پیارے نبی نے فرمایا من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه جو جھوٹ کہنا نہ چھوڑے جھوٹ پہ عمل کرنا نہ چھوڑے جھوٹ کے رویے کو نہ چھوڑے جھوٹ کی روش کو نہ چھوڑے پھر ایسے شخص کے بھوکے اور پیاسے رہنے کی اللہ کو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے کیا مطلب ہے ایک اسلوب ہے پیارے نبی کا ایک انداز ہے یہ بتانے کے لیے کہ روزہ صرف بھوکے پیاسے رہنے کا نام نہیں روزے کو اگر اس کے اسباق کی روشنی میں دیکھا جائے اس کے نتائج کی روشنی میں دیکھا جائے اس کے اثرات کی روشنی میں دیکھا جائے تو روزہ جیسا کہ آپ نے ہم سے پیشرو علماء سے سنا یہ باقاعدہ ہماری اور آپ کی تربیت کا ایک کورس ہے ہماری اور آپ کی تربیت کا ایک نظام ہے روزہ بہت کچھ ہمیں دیتا ہے روزہ بہت کچھ ہمیں سکھاتا ہے روزہ ہمیں بہت کچھ بناتا ہے رمضان ختم ہونے کے بعد ہمیں دیکھنا ہے کہ ماہ رمضان کے ان روزوں سے ہم نے یہ سارے سبق پائے کی نہیں یہ ساری باتیں سیکھی کی نہیں تو چند ایک باتیں انشاءاللہ تعالی آج کی خطاب میں میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں سب سے پہلی چیز روزہ جن باتوں کی تعلیم ہمیں دیتا ہے سکھاتا ہے ان میں سب سے پہلی چیز ہے اخلاص اخلاص ویسے ہر عبادت کی روح ہے ہر عبادت میں اولین شرط جو مجھ سے مطلوب ہے آپ سے مطلوب ہے اخلاص کہ عبادت خالصتاً لوجہ اللہ کی جائے اللہ کی رضا کو پانے کے لیے کی جائے شہرت کے جذبات ریاکاری کے جذبات
नामवरी के जज्बात, दिखावे के जज्बात, शैतान ये ख्यालात डालने की कोशिश करेगा, लेकिन हम में से हर शख्स को होशियार रहना है और फौरन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ना है, अस्तग़फिरुल्लाह पढ़ना है, अपने नफ्स से लड़ना है और पूरी कोशिश करना है कि हम जो इबादत कर रहे हैं, हम जो नमाज पढ़ रहे हैं, हम जो तिलावत कर रहे हैं, हम जो जिक्र कर रहे हैं, हम जो हज कर रहे हैं, हम जो सदका कर रहे हैं, इसमें किसी और की हिस्सेदारी ना होने पाए, पूरी तरह से इखलास की जुस्तजू और कोशिश हमको करनी है। और वैसे देखा जाए इखलास के एतबार से, रियाकारी से बचाव के एतबार से, दिखावे के जज्बात से तहफ्फुज़ के एतबार से देखा जाए तो जो जितना इखलास रोजे की इबादत में पाया जाता है उतना इखलास शायद ही किसी और इबादत में पाया जाता है। क्यों जानते हैं? आप और सारी इबादतें करते हैं ना, आप दिखते हैं इबादत करते हुए, दुनिया आपको देख रही होती है, आप नमाज पढ़ रहे हैं दुनिया देख रही कि आप नमाज पढ़ रहे हैं, हम कुरान की तिलावत कर रहे हैं दुनिया देख रही है सुन रही है कि हम कुरान की तिलावत कर रहे हैं, हम सदका कर रहे हैं दुनिया देख रही है। अच्छा दुनिया देखे ना देखे, कम से कम जो लेने वाला गरीब है वो तो देख रहा है कि हम सदका कर रहे हैं। हर इबादत के बजा लाते हुए, हर इबादत के करते हुए लोगों की नजरों में हम आते हैं। अब जब लोगों की नजरों में आते हैं तो फिर रियाकारी पैदा होने का इम्कान मौजूद रहता है। शैतान रियाकारी के जज्बात पैदा कर सकता है, लेकिन वल्लाह रोजा वो वाहिद इबादत है कि जो दिख कर नहीं आती। आप रोजे से हैं, किसी को नहीं मालूम, जो आपके आजू बाजू बैठे हैं, जो आपके इर्द गिर्द बैठे हैं, मजलिस में बैठे हैं, आप रोजे से हैं, रोजे की इबादत आपकी चल रही है, लेकिन ये दिखने वाली इबादत नहीं। जब तक आप खुद बोल ना दें सामने वाले को कि हां मैं रोजे से हूं, सामने वाले को आपके रोजे का पता नहीं चलेगा। ये और बात है, चेहरा देखकर, रूखे सूखे होंठ देखकर अंदाजा लोग करते हैं, ठीक है, लेकिन जब तक हम अपनी जबान से कह ना दें कि हां मैं रोजे से हूं, उस वक्त तक किसी को पता नहीं चलता। इस एतबार से ये ऐसी इबादत है जिस इबादत में हम रियाकारी से बचे रहते हैं, जिस इबादत में हम शोहरत के जज्बात से बचे रहते हैं, जिस इबादत में हम नामवरी के जज्बात से बचे रहते हैं, इखलास की रूह सबसे ज्यादा इस इबादत में पाई जाती है। और यही वजह है कि अल्लाह ताला ने कहा कुल अमल इब्न आदम लहू इल्ला सौम फइन्नहू ली व अना अज्जी बिही। हर इबादत का अजर व सवाब महदूद है, हर इबादत के अजर व सवाब की एक लिमिट है। अल्लाह ने कहा सिवाय रोजे के, सिवाय रोजे के फइन्नहू ली। देखिए इखलास की रूह, कहा फइन्नहू ली क्योंकि रोजा वो मेरे लिए रखा है, मेरे लिए। अरे नमाज भी तो हमने अल्लाह ही के लिए पढ़ी, तिलावत भी तो हमने अल्लाह ही के लिए करी, हज भी तो हमने अल्लाह ही के लिए किया, जिक्र भी तो हमने अल्लाह ही के लिए किया, लेकिन जज्बात आ गए थे रियाकारी के, दिखावे के, कहीं ना कहीं शैतान दाखिल हो गया था। लेकिन ये रोजे की इबादत ऐसी इबादत कि शैतान इसमें कहीं से दाखिल हो के रियाकारी के जज्बात नहीं पैदा कर सका। इसलिए अल्लाह कहता है इन्नहु ली, बंदे ने मेरे लिए रोजा रखा, मेरे लिए, वाना अज्जी बिही, और मैं खुद उसका बदला देता हूं। और बाद शारहीन ने उसको यूं पढ़ा वाना उज्जा बिही, कहा कि रोजे का बदला क्या है, रोजे का बदला मैं हूं। अल्लाह कह रहा है रोजे का बदला मैं हूं, रोजेदार को क्या मिलेगा, मैं मिलूंगा, मेरी रजा मिलेगी, मेरी खुशनुदी मिलेगी, मेरी मगफिरत मिलेगी, मेरी बख्शिश मिलेगी। तो इस तरह मोहतरम भाइयों, सबसे अजीम सबक, सबसे पहला सबक, सबसे बुनियादी सबक इखलास, जो कि इस इबादत की रूह है।
दूसरी चीज रोजा जो हमें सिखाता हो या रोजे से सीखना चाहिए। देखो अरबी जबान में कहते हैं मुराकबतुल्लाह, मुराकबतुल्लाह, मुराकबतुल्लाह का मतलब क्या होता है मालूम? ये एहसास रखना कि मैं अल्लाह की निगरानी में हूं, अल्लाह मुझे देख रहा है, अल्लाह मुझे सुन रहा है, इसको कहते हैं मुराकबतुल्लाह का एहसास, इस बात का एहसास कि मैं अल्लाह की निगरानी में हूं। और याद रखो मुझे और आपको गुनाहों से यही एहसास बचाता है। जब हम तन्हाइयों में होते हैं, अकेले होते हैं, वहां जब गुनाह करने से बचते हैं ना, यही एहसास बचाता है। अरे मैं अकेला हूं सही, कोई देखे ना देखे, कोई जाने ना जाने, अल्लाह की निगरानी में हूं, अल्लाह तो मुझे देख रहा है, अल्लाह तो मुझे सुन रहा है। ये जो मुराकबतुल्लाह का एहसास है, आप देखेंगे रोजे में इस एहसास की तरबियत होती है। पूरा एक महीना इस एहसास की तरबियत शरीयत करती है। मेरे और आपके अंदर ये एहसास मजबूत होता है एक महीने के लिए, मैं अल्लाह की निगरानी में हूं, मैं अल्लाह की निगरानी में हूं, अल्लाह मुझे देख रहा है। रोजा इस एहसास को मजबूत करता हमारे अंदर। कैसे भाई? देखो अप्रैल के महीने में रमजान आ रहा है, सख्त गर्मी है जी, बाहर से हम रोजे की हालत में थके मांदे मेहनत किए हुए घर के किचन में दाखिल होते हैं, भूख लगी हुई है, प्यास लगी हुई है, पानी पीने मन कर रहा है, किचन में कोई है भी नहीं, हम अकेले हैं, सामने फ्रिज है, फ्रिज में ठंडा ठंडा पानी रखा हुआ है, ठंडा ठंडा जूस रखा हुआ है, मन कर रहा है कि एक पिए, लेकिन हम पीते नहीं, क्यों? कोई तो नहीं देख रहा है, लेकिन ये एहसास अल्लाह तो हमें देख रहा है, अल्लाह तो हमें देख रहा है, लाख प्यास लगे हम पीते नहीं है वो पानी, हम पीते नहीं है वो जूस, सब्र करते हैं हम। तो इस तरह पूरा महीना देखो इस एहसास की तरबियत होती है कि मैं अल्लाह की निगरानी में हूं, अल्लाह मुझे देख रहा है। और ये एहसास जब इंसान के अंदर आ जाए तो फिर वो रात की तारीकियों में भी गुनाहों से डरेगा, तन्हाइयों में भी गुनाहों से डरेगा, पहाड़ की चोटी पे भी गुनाहों से डरेगा, समंदर की गहराइयों में भी गुनाहों से डरेगा, जहां भी रहे गुनाहों से डरेगा। जब ये एहसास उसे सताए तड़पाए कि अल्लाह मुझे देख रहा है, मैं अल्लाह की निगरानी में हूं, तो इस तरह रोजा मुराकबतुल्लाह का एहसास हमारे अंदर पैदा करता है और इस एहसास की तरबियत करता है कि हम अल्लाह की निगरानी में हैं। हजरत रोजे का एक सबक यह भी है, रोजा रोजेदारों को, मुझे और आपको यह भी सबक देता है कि देखो जिंदगी को भी एक रोजा समझ के गुजार दो, जिंदगी भी एक रोजा है। कैसे? रोजे की इबादत का लिहाज करके अपने आजावो जवारे को कैसे गुनाहों से बचाते हो? रोजे से हैं अपनी नजर किसी गलत मंजर पे नहीं डालते, रोजे से हैं कोई मौसीकी नहीं सुनते, कोई गलत आवाज नहीं सुनते, रोजे से हैं अपने दिल में कोई गलत ख्याल नहीं लाते, गलत फिक्र नहीं रखते, गलत बात नहीं सोचते, रोजे से हैं अपने कदम किसी गलत मंजिल की तरफ नहीं बढ़ाते। सुबह से शाम तक हम अपने आजा व जवारे की ऐसी हिफाजत करते हैं, क्यों? रोजे से हैं, रोजे से हैं। कहा जिस तरह तुमने सुबह से शाम तक के रोजे का लिहाज रखकर या एक महीने के रोजे का लिहाज रखकर अपनी जबान की हिफाजत की, गाली नहीं दी, अपने हाथ की हिफाजत की, किसी को सताया नहीं, जुल्म नहीं किया,
अपनी अपने मामलात की हिफाजत की, झूठ नहीं बोला, किसी को धोखा नहीं दिया, अपनी आंखों की हिफाजत की, किसी गलत मंजर को, किसी अजनबी औरत को नहीं देखा, अपने ख्यालात की हिफाजत की कि गलत सोच को जगा ना दी, क्यों, मैं रोजे से हूं, मैं रोजे से हूं। कहा जिंदगी भी एक रोजा है, जिस तरह रमजान के रोजे का के लिहाज में सुबह से शाम तक तुमने अपने आजा व जवारे की हिफाजत की, जिंदगी को भी एक रोजा समझकर ये 60-70 साल जिंदगी इसमें भी अपने आजा व जवारे की हिफाजत कर लो। यही वजह है कि प्यारे नबी ने इफ्तार के वक्त को मौत के वक्त से जोड़ा है। इफ्तार का वक्त जब रमजान का रोजा खत्म हो रहा है, उसे मौत के वक्त से जोड़ा है। देखिए आपने कहा लिस्साइम फरहतान, रोजेदार के लिए दो खुशियों के वक्त हैं। जब उसे बड़ी खुशी नसीब होती है, पहली खुशी फरहतुन इंदा फित्र ही, पहली खुशी इफ्तार के वक्त जब वो इफ्तार करने बैठता है, भूख और प्यास के आलम में दस्तरखान पे अनवा व अकसाम की नेमतें लिए हुए, अजीब रूहानी मसर्रत का एहसास उसे होता है। कहा एक खुशी इफ्तार के वक्त और दूसरी खुशी फरहतुन इंद लिकाए रब्बी, जब वो अपने रब से मुलाकात के लिए जा रहा होता है। देखने मुनासिबत इफ्तार के वक्त को प्यारे नबी ने मौत के वक्त के साथ जोड़ा है, तो गोया इसमें यह राज मुजमर है कि जिंदगी को भी एक रोजा समझकर जिस तरह रमजान में एक अच्छे और सच्चे इंसान बनकर जीते हो, जिंदगी भर ऐसे ही जिंदगी को रोजा समझकर अच्छे और सच्चे इंसान बनकर जी जाओ। किसी को सताओ मत, किसी को दुख ना दो, किसी पे जुल्म ना करो, झूठ ना बोलो, धोखा ना दो, ईमानदारी और अमानतदारी के साए में पूरी जिंदगी गुजारे चले जाओ। इसी तरह से हजरत रोजा हुकूकुल इबाद का भी सबक अपने अंदर रखता है। हुकूकुल इबाद, बंदों के हुकूक की याद दिहानी का पैगाम भी रोजा हमें देता है। इबादत तो अल्लाह की होती है, खालिक की होती है, लेकिन खालिक के लिए जो इबादतें हम करते हैं वो इबादतें मखलूक के हुकूक का पैगाम भी हमें देती हैं। नमाज है, अल्लाह के लिए हम पढ़ते हैं, लेकिन मस्जिद में जमात के साथ हाजिरी देकर नमाज जो हम पढ़ते हैं, यहां हमें हुकूकुल इबाद का भी सबक मिलता है कि हर नमाज में, हर जमात में रहने वाला एक मुसल्ली अगर आज असर की नमाज में नहीं रहा, यह सवाल हमारे जहन में उठना चाहिए, क्या बात है कि जो कभी गायब नहीं होने वाला अल्लाह का बंदा आज गायब हो गया, हो न हो बीमार है, हो न हो कोई परेशानी है उसको। यहां से नमाज हमें हुकूकुल इबाद का दर्ज देती नजर आ। यही वजह है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम फेरते थे नमाज से, तो सलाम फेर कर आप मुख्तदियों की तरफ रुख करके बैठते थे, आप मुख्तदियों के हालात का जायजा लेते थे, आप कौन है कौन नहीं है, नहीं है तो क्या मजबूरी है, बीमार तो नहीं है। तो इस तरह इबादतों के अंदर हुकूकुल इबाद का भी सबक होता है। रोजा भी अपने अंदर है तो इबादत, खालिक के लिए हम ये इबादत करते हैं, लेकिन हुकूकुल इबाद का पैगाम और सबक भी ये इबादत अपने अंदर रखती है। कैसे, जब हम सुबह से शाम तक भूखे रहे, सुबह से शाम तक प्यासे रहे, हमें अंदाजा हुआ कि भूख किसे कहते हैं, भूख की तकलीफ किसे कहते हैं, प्यास की तकलीफ किसे कहते हैं, तो ये भूख और प्यास की तकलीफ हमें याद दिलाती है उन गरीबों की जिनके साल के बकिया 11 महीने भी रमजान की तरह से गुजरते हैं, जिनके घरों में चूल्हा नहीं जलता है, जिनके घर में कोई कमाने वाले नहीं, यतीम बच्चे, बेवा खवातीन, गरीब सर गरीब और नादार सरपरस्त, जिनके पास गुजरे मुआश का जरिया नहीं है और जो मांग भी नहीं सकते, इज्जत नफ्स का भी उन्हें लिहाज है। कहा भूख और प्यास की तकलीफ का एहसास जब रोजे की हालत में हमें होता है, यह एहसास हमें
गरीबों की भूख को याद दिलाना चाहिए, गरीबों की प्यास को याद दिलाना चाहिए, गरीबों के दुख दर्द को याद दिलाना चाहिए। और यही वजह है, देखो रोजे के अंदर ये जो हुकूकुल इबाद और गरीब परवरी का सबक जो मुजमर है, इसी वजह से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और कुरान मजीद ने जो लोग रोजा नहीं रख सकते, जो लोग रोजा नहीं रख सकते क्या हुक्म दिया है? फिदिया देना। और फिदिया क्या है? गरीब को खाना खिलाना है। आपके रोजे का तदारुक क्या है? आप मरीज हैं, आप रमजान में भी रोजा मुश्किल है, रमजान बाद भी मुश्किल है, रोजा नहीं रख सकते, ठीक, तदारुक क्या है, उसका बदल क्या है? बदल ये कि हर रोजे के बदले गरीब को खाना खिला दिया करो। तो हुकूकुल इबाद, बंदों के हुकूक का पैगाम भी इस इबादत के अंदर मुजमर है। तो अल्लाह की इबादत करते करते रोजे के हालत में मखलूक की मजबूरियों, अल्लाह के बंदों के जो हालात होते हैं, उस सिलसिले में भी हमें सबक हासिल करना है कि उनकी मजबूरियों में हम कैसे उनकी मदद करें और कैसे उनका हाथ बटाएं। और हजरात, रोजा एक सबक मुझे और आपको यह भी देता है कि पेट का हक सिर्फ पेट भरना नहीं, पेट का हक सिर्फ उसे भरना नहीं, पेट को खाली रखना भी उसका हक है। सुबह से शाम तक पेट भरते रहो कि पेट का हक है, उसका लिहाज रखना है, सही है, पेट भरना खिलाना यह पेट का हक है, तो जितना खिलाना और भरना हक है उतना ही पेट को खाली रखना भी उसका हक है। बाल्फाज दिगर शरीयत रोजे के जरिए से हमें और आपको यह समझाती है कि हमेशा पेट भर के खाना यह तुम्हारी सेहत के लिए नुकसानदेह है। अपने पेट को खाली भी रखा करो। इसीलिए हमेशा पेट भर खाने के हवाले से हदीस में ताबीर क्या है? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मा मल अब्नु आदम विआन शर्रम मिन बतनीही, मा मल अब्नु आदम विआन शर्रम मिन बतनी, इब्ने आदम ने अपने पेट से बुरा कोई और बर्तन नहीं भरा है। सबसे बुरा बर्तन है ये पेट जिसे इब्ने आदम भरता है। जो भर पेट एकदम खाने को आदत बना ले ना, उसे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक भरे हुए बर्तन से तशबीह दे रहे हैं, जिसका भरना अच्छी बात नहीं है। तो फिर कितना खाना चाहिए? बिहस्ब इब्ने आदम लुकैमातुन युकिमन सुलबहू, इब्ने आदम के लिए चंद लुकमे काफी हैं जो उसकी कमर सीधी रख सकें। फइनकान लाबुद, अगर ज्यादा खाना ही है, फसुलतुन लि तआमी वसुलतुन लि शराबी वसुलतुन लि नफसी, एक तिहाई पेट खाओ, एक तिहाई पेट पियो और बाकी एक तिहाई पेट सांस लेने के लिए खाली रखा करो। हजरात, इस नाहिये से अगर देखा जाए ना, सेहत को लेकर, सेहत का रोजे से जो ताल्लुक है, रोजे के अंदर सेहत के जो राज मुजमर हैं, ये मुस्तकिल मेडिकल साइंस का मौजू है, डॉक्टरों का मौजू है, इस पे बहुत कुछ लिखा गया है, बहुत कुछ इस पे जो है कहा गया है। कह देंगे इंसान बहुत सारी चीजें खाता है ना, कहा जाता है कि कुछ चीजें जैसे मैदा होता होता है, इंसान जब ये सब चीजें खाता है ना, तो कुछ चीजें ऐसी होती हैं इंसान की अंतड़ियों में जाने के बाद, उसकी आंतों में जाने के बाद, उन चीजों की पकड़ और गिरफ्त आंतों और अंतड़ियों से इतनी मजबूत होती है कि वो अंतड़ियों को छोड़ के निकलती नहीं, फुजले के रास्ते से, बोलो बरास के रास्ते से निकलती नहीं। निकलने के लिए कहते हैं कम से कम 15 से 16 घंटे पेट खाली रहे तभी वो चीजें निकलती हैं। 15 से 16 घंटे पेट खाली रहेगा बिना कुछ खाए पिए, तभी ऐसी आंतों से लगी हुई चीजें निकल के बोलो बरास के रास्ते से बाहर होती है। तो इस तरह सेहत के बहुत सारे राज हैं जो रोजे में मुजमर हैं।
अल्लाह वैसे शरीयत का हर हुक्म हमारी दुनिया और आखिरत की भलाई उसके अंदर होती है। जिस्मानी एतबार से भी इबादतों में अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारे फायदे रखे हैं। और जैसे मोहतरम भाइयों मुझसे पेशरो मुकर्रर ने भी कहा कि रोज़ा हमारी और आपकी मुझे और आपको हमारे अंदर जो गलत आदतें होती हैं उनको छुड़ाने का भी पैगाम देता है और उन गलत आदतों को छुड़ाने में बड़ी बहुत मददगार है। रोज़ा रखकर गुटखा खाने वाले गुटखा नहीं खाते हैं, रोज़ा रखकर बीड़ी सिगरेट पीने वाले नहीं पीते। जब रमज़ान में आपने अपने नफ्स से मुकाबला कर लिया, रमज़ान में आपने अपने नफ्स से मुजाहदा कर लिया, नफ्स की अरमानों को कुचलकर सुबह से शाम तक इन गलत आदतों से अपने आप को रोके रखा, तो मतलब यह है बस एक इरादे की जरूरत है, बस एक अज़्म की जरूरत है। आपका अज़्म हो, आपका पुख्ता इरादा हो तो जो गलत आदतें मुझ में हैं मैं छोड़ सकता हूं, जो गलत आदतें आप में हैं आप छोड़ सकते हैं। रमजान में हम अज़्म करते हैं, इरादा करते हैं, वो चीज हमसे छूटती है। गैर रमजान में हमसे ये अज़्म नहीं होता, ये इरादा नहीं होता, तो ये चीजें हमसे छूटती नहीं। गलत है ये कहना कि नहीं बहुत कोशिश करता हूं छूट नहीं रही है, नहीं नहीं, ये दावा ही गलत है, ये बात ही गलत है। अज़्म बिल जज़्म करेंगे बिल्कुल आप छोड़ सकते हैं। किस्सा मुख्तसर और आखिरी बात यह है, इन तमाम बातों का खुलासा यह है कि रोजा ये रूह की तरबियत का एक निजाम है। रूह इंसान जिस्म और रूह से बना है, जिस्म और रूह से मुरक्कब है इंसान। माह रमजान में वो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रोजे के अंदर वो सलाहियत रखी, वो ताकत रखी जिससे इंसान की रूह की तरबियत होती है, इंसान की रूह सेहतमंद होती है, इंसान की रूह तवाना होती है, इंसान की रूह तंदुरुस्त होती है, इंसान की रूह ताकतवर होती है, इंसान की रूह मजबूत होती है, इंसान की रूह जवान होती है। और याद रखो इंसान नाम है असल में रूह का पहले और जिस्म का बाद में। इंसान अपनी रूह के सबब पहले इंसान है, जिस्म दूसरे नंबर पे आता है। और हमारा और आपका मामला ये है, हमारे नजदीक इंसान नाम है इस जिस्म का। जिस्म को बनाने की फिक्र करते हैं, जिस्म को संवारने की फिक्र करते हैं, जिस्म को सेहतमंद रखने की फिक्र करते हैं, लेकिन रूह को पूरी तरह से हम नजरअंदाज कर देते हैं। माह रमजान में शरीयत हम सबको आप सबको ये पैगाम देती है और ये सबक पढ़ाती है कि इंसान जिस्म और रूह से बना है, लिहाजा रूहानी एतबार से तुम जितने मजबूत रहोगे उसी कदर कामयाब इंसान बनोगे, उसी कदर अल्लाह के महबूब बंदे बनोगे। तो ये रूह की तरबियत का निजाम है, ये रूह की तरबियत का महीना है, ये रूह की सेहत का महीना है, ये रूह को तंदुरुस्त और तवाना करने वाली इबादत है रोजे की इबादत। इस तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन्हीं तमाम असबाक को, इन्हीं तमाम दुरूस को एक लफ्ज तकवा में समो दिया, जब कहा कि कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। ये जो एक लफ्ज तकवा है, इस लफ्ज तकवा में अल्लाह तबारक व तआला ने गोया इन तमाम असबाक को समो दिया है। दुआ है रब्बुल इज्जत से कि अल्लाह तबारक व तआला मुझ कहने वाले को भी, आप सभी सुनने वालों को भी, आने वाले रमजान में जो रोजे हम रखेंगे अल्लाह तबारक व तआला इन तमाम असबाक के शऊर के साथ रोजा रखने की तौफीक नसीब फरमाए। रोजे के इस दरसगाह और तरबियतगाह से और इस महीने से जो कुछ हमें पाना है, जो कुछ हमें सीखना है, जो कुछ हमें हासिल करना है, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें वो फहम, वो जज्बे बंदगी और इबादत का वो मेयार अता करे कि हम रोजे की इबादत से सारे असबाक ले सकें, हासिल कर सकें और अपनी जिंदगियों में बदलाव ला सकें। अल्लाहुम्मा आमीन। व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।